आप मानोगे नहीं, मैंने अपने मोबाइल में रिमाइंडर लगाया था छोले सोक करने के लिए। मुझे कई दिन से ये रेसिपी बनाना था बट मैं बाबा भूल जा रही थी। तो आज ना तो बनेगा छोले भटूरे ना ही पिंडी छोले, और कई दिनों के बाद आज मैं अपने बॉयफ्रेंड के लिए लंच में बनाऊंगी फलाफल रैप। वैसे तो इसको ऐसे ही खाते हैं बट मैंने इसका रैप बनाया है। ये हेल्दी के साथ साथ लेस एफर्ट में बनता है। करना कुछ नहीं है, बहुत सिंपल है। अपने पसंद का स्प्रेड लगाओ, एक रेड सैलेड रेडी करो, उसके बाद से इसको अच्छे से क्रिस्पी फ्राई कर लो। अब ये हो गया है रेडी। इसको लंच को पैक करते। गर्मी बहुत है तो लस्सी छाछ आम पन्ना ज़रूर रखें। इसी के साथ सी यू इन द नेक्स्ट ब्लॉग। बाय।